अस्सलाम वालेकुम। प्याम शफा में आपको खुश आमदीद। मैं हकीम अबू बकर सदीक। वीवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैर आफियत से होंगे। आज हम जिस बीमारी के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है बच्चों में खांसी, बच्चों में काली खांसी। इसकी वजूहात, इलामात, ग़िज़ा, परहेज़ और पर इबात होगी इंशाअल्लाह। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल प्याम शफा को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी साथ प्रेस कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। बात होगी वजूहात की। इस किस्म की खांसी अक्सर 2 बरस से 8 बरस तक के बच्चों को हो जाया करती है। इसको मुतद्दी और छूतदार और वबाई अमराज में शुमार किया जाता है। अगर ये खांसी एक बार बच्चे को पैदा हो जाए तो फिर दोबारा ज़िंदगी में ये नहीं हुआ करती। चलेंगे इलामात की तरफ। नज़ला के साथ खफ़ी बुखार होता है और खांसते खांसते मरीज़ बेदम हो जाता है। चेहरा सुर्ख या नीलगू पड़ जाता है। आंखें उभरती हैं। कभी बौलो बरात भी ख़ता हो जाते हैं। खांसते खांसते फिफरों में से हवा खारिज होकर मुंह का रंग नीला या स्याह हो जाता है और जब ज़ोर से दम अंदर की तरफ खींचता है तो मुर्ग की बाँ की सी आवाज़ या सीटी की सी सदा निकलती है। अक्सर कैह हो जाती है। बनिस्बत दिन के रात को खांसी की शिद्दत ज़्यादा होती है। बात करें ग़िज़ा की। बकरे का शोरबा, चपाती, खिचड़ी या साबूदाना वगैरह दें। चलते हैं परहेज़ की तरफ। चिकनी और तुरश चीज़ों से बलगम पैदा करने वाली और ठंडी और तार अशिया से परहेज़ करवाएं। अगर तेल की पकी चीज़ें, कद्दू, ककड़ी, शलगम वगैरह से भी परहेज़ कराना ज़रूरी है। बात करेंगे इलाज की। नुस्खा है जौ खार, फिलफिल सफ़ेद 3-3 माशा, अनार दाना 1 तोला, फिलफिल स्याह, लाहौरी नमक 3-3 माशा, शक्कर 1 तोला कूट कर चने बराबर गोलियां बनाएं। 1 गोली सुबह और 1 गोली शाम को हमरा ताज़ा पानी देना बेहद मुफीद है। लाउक मोतदिल 6 माशा और लाउक सप्तान 6 माशा, अर्क गौदबान 6 माशा में जोश देकर नीम गर्म पिलाएं, बेहद मुफीद है। इसी तरह हब्बे सुरमा बच्चों को निसफ अदद खिलाएं माँ के दूध में घुसकर, ये भी बहुत बेहद मुफीद है। हमारे दवाखाना प्याम शफा में काली खांसी का शाफी इलाज किया जाता है। मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर और एड्रेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन कर दिया है। और हाँ, वीडियो पूरी देखकर लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। ये कदर करने का एक अंदाज़ होता है, एक तरह की एप्रिसिएशन होती है, तो ज़रूर किया करें। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए हकीम अबू बकर सदीक को इजाज़त दें। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।